आइए कुछ शायरी सुनाई जाए आपको और आपकी मोहब्बतें और आपका आशीर्वाद लिया जाए। हाल क्या दिल का है इजहार से रोशन होगा, हाल क्या दिल का है इजहार से रोशन होगा, हाल क्या दिल का है इजहार से रोशन होगा, यानी किरदार तो किरदार से रोशन होगा, यानी किरदार तो किरदार से रोशन होगा। रात दिन आप चिरागों को जलाते क्यों हैं, रात दिन आप चिरागों को जलाते क्यों हैं, घर चिरागों से नहीं प्यार से रोशन होगा। गजब, शुक्रिया, बहुत आभार। नहीं कोरस बहुत बढ़िया कर रहे हो मधु तुम। स्वागत। रात दिन आप चिरागों को जलाते क्यों हैं, घर चिरागों से नहीं प्यार से रोशन होगा, घर चिरागों से नहीं प्यार से रोशन होगा। मातृशक्ति बैठी है। एक हिंदुस्तानी औरत शायरी के लहजे में किस तरह से आपसे मुखातिब होती है, किस तरह से बात करती है, मैं इनको शरीक करती हूँ अपने इन मिसरों में, इन पंक्तियों में, और आप सबका ध्यान चाहती हूँ। सुने। मेरे होठों पे शिकायत भी नहीं आएगी। बहुत शुक्रिया। मेरे होठों पे शिकायत भी नहीं आएगी, सामने सबके हकीकत भी नहीं आएगी। सच्चाई सामने सबके हकीकत भी नहीं आएगी, बस मुझे बेवफा कह दीजिए मर जाऊंगी, बस मुझे बेवफा कह दीजिए मर जाऊंगी, आप पर कत्ल की तोहमत। क्या कहने। बहुत आभार। अच्छा लगा कि आपने शायरी की और कविता की लाज रखी और उसकी हिफाजत की। मैं क्या कहने। मेरे होठों पे शिकायत भी नहीं आएगी, सामने सबके हकीकत भी नहीं आएगी, बस मुझे बेवफा कह दीजिए मर जाऊंगी, आप पर कत्ल की तोहमत भी नहीं आएगी, आप पर कत्ल की तोहमत भी नहीं आएगी। क्या कहने। बहुत बहुत आभार। अभिनंदन। गजल के लिए मुझे स्वागत। आदेश है। नहीं, 2-3 शेर एक गजल के सुनाती हूँ, उसके बाद